नमस्ते। ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक में एक दवा जिसका नाम है पिक्स लिक्विडा। ये दवा खांसी की अमोघ दवा है। जब खांसी कई तरह की होती है, कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि खांसी लक्षण मिला के दवाई लो तो भी ठीक नहीं होती है तो फिर हो जाती है, परेशान करके रख देती है आदमी को। आखिर के अंदर एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो खांसी के नाम से ही कोई दवा पहली दे दें और उसी से रोगी ठीक हो जाए तो एक बहुत खुशी की बात होती है। वरना होम्योपैथिक में डॉक्टर घोष ने लिखा है अपनी बुक्स में कि बुखार और खांसी के रोगी नहीं आए तो ही अच्छा है। वो जो इतने महान डॉक्टर हुए उन्होंने भी यही बात लिखी, क्योंकि कितना भी बड़ा होम्योपैथिक डॉक्टर हो, वो एक दफ़ा में ही खांसी की दवाई देके उसको कंट्रोल करे बहुत मुश्किल है। चेंज करनी ही पड़ती है। तो पिक्स लिक्विडा इसको ज़रूर आजमानी चाहिए। जबकि और लक्षणों की दवाई अगर ठीक नहीं होती है उससे खांसी, तो पिक्स लिक्विडा को लेना चाहिए। पिक्स लिक्विडा औषधि की प्रमुख क्रिया श्लेष्मिक झिल्लियों पर होती है और यह खांसी को ठीक करने की अच्छी औषधि है। चर्म रोग के लक्षणों को भी यह दवा जल्दी ही ठीक कर देती है। इन्फ्लुएंजा रोग होने के बाद श्वास नलिकाओं में उत्तेजना उत्पन्न होने पर रोग को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा औषधि का प्रयोग करना चाहिए, जिसके फलस्वरूप रोगी ठीक हो जाता है। इसके अलावा पिक्स लिक्विडा औषधि का उपयोग छाती से संबंधित बाईं ओर के तृतीय पंजर पे, ये बाईं ओर का तीसरा जो फंसली है और उसकी उपस्थित हड्डियों के जोड़ों में एक सीमित स्थान पर दर्द होता है या बाईं तरफ, और फेफड़ों में कर्कश ध्वनियाँ आती है, बलगम के साथ खून आता है, इसमें से बदबू आती है, इसका स्वाद बुरा सा लगता है, श्वास नलिकाओं का पुरानी सूजन। इस प्रकार के लक्षणों में से यदि कोई भी लक्षण किसी व्यक्ति को हो गया तो उसके रोग को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा का प्रयोग करना चाहिए। चर्म रोग, त्वचा कई जगह से फट जाती है, खुजली होती है, खुजलाने पर खून निकलने लगता है, हाथ के पीछे की चमड़ी पे फोड़े फुंसी हो जाती है, पपड़ीदार घाव हो जाते हैं। इस प्रकार के लक्षण अगर हैं तो पिक्स लिक्विडा देना चाहिए। पेट के लक्षणों में काले तरल पदार्थों की लगातार उल्टी होना और इसके साथ ही आमाशय में दर्द होना, इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी के रोगों को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा का प्रयोग करना चाहिए। ये जो दवा है, इसकी संबंधित जो दवाइयाँ हैं कार्बोलिक एसिड, टेरिबिंथिना और ये दवाइयाँ हैं, और इसकी डोज है 30 पोटेंसी सबसे बढ़िया डोज है। 6 पोटेंसी हो तो दिन में 3 बार और 30 पोटेंसी हो तो दिन में 3 बार, और बहुत ज़्यादा खांसी बढ़ रही है तो 4 बार। अब इसके अगर लक्षण नहीं मिलते हैं, यूँ मान के चलो, और खांसी पुरानी हो जाती है, बहुत दिक्कत होती है और जांच में कोई खराबी नहीं आती है, तो एक बार इसको आजमाना चाहिए पिक्स लिक्विडा को। भगवान चाहे तो इससे लाभ हो जाता है। इसको लक्षण है अगर ये मिल जाते हैं तो कहना ही क्या, वरना पिक्स लिक्विडा एक खांसी की मशहूर दवा है। इससे ज़्यादा मैं और क्या कहूँ। आपको वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब कीजिएगा।